भाई साहब रात के 6 हो रहे हैं। अल्लाह की कसम से ये देख लो, अभी अभी फिशर पकड़ा। ये मेरे बेचारे परिंदे अभी ठंड में यहाँ पे पड़े हुए हैं। अभी इसको मैंने ब्लैक वाले मेल को दवाई भी देनी है। और ये देखें, आय हाय हाय हाय, ये देख लें। ठीक है, अभी मोबाइल को डालता हूँ जेब में, इसको लेके जाना है नीचे, उस मोबाइल को भी लेके जाना है नीचे। ये देखें, आवाज़ लगा के रखी हुई है ताकि ये भाई साहब भागे नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को थंबनेल टाइटल से पता चल गया होगा, थोड़ा सा सब्र कर लो, व्लॉग बना लूँ। ठीक है, 10 मिनट रिकॉर्ड कर लूँ, फिर आपको वो तोता भी दिखा दूँगा जो मैंने रात को पकड़ा है, तकरीबन 1.5-2 घंटे लगा के। हाँ, 7 हो गए हैं और हमने ज़ल्मी शाहिबा के बच्चों को खोलना है और ज़ल्मी को भी खोलना है। आज जो बच्ची वो अंडा पड़ा हुआ है जो कि ज़ल्मी का है, उसने कल दिया था। चलो जी, आ जाओ जी। अभी हम जाते हैं और आपको दिखाते हैं अपना फिशर पैरट, ठीक है, जो कि कल मैंने पकड़ा है। मैंने कल तकरीबन 4:30 बजे देखा। ठीक है, तो भाई साहब काफ़ी देर लग गई। पहले तो ये था, मैं सारी स्टोरी ऊपर जाके बताता हूँ कि क्या क्या सीन हुआ है। ये इधर 4 भाई रखी हुई है ताकि बिल्ली वगैरह जो उनसी है ना, वो हमारे पैरट्स के पास ना जा सके। ये आगे हमारे बजीज पैरट, ठीक है, ये साथ ही उनके डब। और ये है जी हमारा फिशर पैरट। इसके मैंने पर जो से वो ट्रिम कर दिए हैं, क्योंकि इनसे जो सा ना बहुत खतरा होता है बजरी पैरट को। ये किसी तोते को बचते नहीं है, काकटेल होंगे उनके पाँव काट देंगे, समझ रहे हो ना। इसकी चूंच आप देख सकते हैं, काकटेल से बड़ी है, तो समझ रहे हो फिर किस तरह काम करती होगी। ये थोड़ा सा अभी फ्रेश होगा तो फिर जो सा ना सही मज़े कराएगा, बोला करेगा ना। जब यहाँ पर अगर उड़ पाता तो हो सकता था कि हमारे बजिस पैरट को नुकसान पहुँचाता, तो मैंने एहतियात कर लिया। इंशाल्लाह उम्मीद है कि अब ये सेट हो जाएंगे। लो जी, सुबह सुबह खरगोशी का मैंने नाश्ता चोकर से करवा दिया है ताकि ये खाए पिए, अपनी भी सेहत बनाए और बच्चों को दूध पिला के उनकी भी सेहत अच्छी करे। अच्छा जी, तो ये जो सारा सीन हुआ ना, ये तकरीबन 1.5 से 2 घंटे के अंदर अंदर हुआ है। तो काफ़ी देर लगी थी मुझे पकड़ने में इसको ना। तो मैं स्टोरी बताता हूँ क्या हुआ। मैं ऊपर आया हूँ, ठीक है, तो तोते रही भाई साहब जो से ना, ये जहाँ पे शार्क बैठी हुई है ना, लाली मैना जो भी कह ले, ठीक है, ये वाली, तो इधर करके बैठे हुए थे। तो मैंने देखा तो मैंने समझा पहले नीलकंठ है। मैं वहाँ से पकड़ने गया हूँ, ठीक है, ये भाई साहब उड़ के इस घर पे आ गए। ठीक है, छत पे आ गए। फिर यहाँ से गया हूँ पकड़ने, तो वहाँ से उड़ के सीधा वहाँ पे बोर्ड पे, ठीक है, बोर्ड का दरख्त होता है, तो वहाँ से नज़र नहीं थे आ रहे। मैं फिर छत पे आके बैठ गया आराम सुकून से। तो फिर मैंने आवाज़ें लगा दी मोबाइल पे, तो ये आवाज़ सुन के इस दरख्त पे आ गया, वहाँ से उड़ के, ठीक है, वो प्लेट्स पर चला गया। ठीक है, प्लेट्स पे जाने के बाद काफ़ी देर वहाँ पे बैठा रहा। तो मैंने शायद आवाज़ें लगाई हुई थी ना, तो उसको ना आवाज़ें वहाँ पे जा रही थी, क्योंकि इनके कान हो सकता है कि पतले होते हो, इनको हो सकता है आवाज़ आती हो। तो इसने आवाज़ें वगैरह सुनी और ना पहले काफ़ी देर उधर बैठा रहा, फिर जो सा ना सुन के ना उठ खड़ा हुआ और इस तरफ आने लग गया, यानी मेरी तरफ आने लग गया था। वहाँ से उड़ा है, फिर यहाँ पे आके बैठ गया। ठीक है, ये जो छत आपको नज़र आ रही है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे तकरीबन 2-3 मिनट बैठा है। मैंने आवाज़ें लगा के ये मैंने बोतल आगे कर दी। मैंने कहा कि आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा उस तरफ जाए, उसको ये हो गए फिशर्स यहाँ पे हैं, फिशर पैरट यहाँ पे हैं। उसके बाद ये भाई साहब इस कॉर्नर पे बैठे रहे हैं। ठीक है, तकरीबन 5-10 मिनट यहाँ पे बैठे रहे हैं। मैंने भी कहा कि अब नहीं जाना, ठीक है, अंधेरा हो जाएगा तो फिर इसको जाके पकड़ लेंगे, क्योंकि अंधेरे में बर्ड्स को नज़र नहीं आता। बहुत कम बर्ड्स होते हैं जिनको नज़र आते हैं, उल्लू वगैरह हो गया, तो बर्ड्स को वैसे नज़र नहीं आता। फिर कॉकटेल का पिंजरा मैंने ला के रखा हुआ था, पहले क्लिप में आपने देखा होगा। तो तकरीबन 10-15 मिनट बाद ना ये भाई साहब उड़े हैं। से मैंने देखा है इसको, मैंने अपना मोबाइल यहीं पे रखा है कॉकटेल के पिंजरे के ऊपर, ठीक है, और आवाज़ें जो सी थी मैंने वो चालू ही रखी हैं, ठीक है, चलने दी हैं। तो ये भाई साहब तकरीबन 15-20 मिनट बाद जो सा ना पहले यहाँ पे आए हैं, फिर यहाँ पे आए हैं, फिर यहाँ पे आए हैं, ठीक है। फिर पिंजरे के ऊपर आया, फिर इधर चला जाता था। तो इस तरह का ये सीन करता रहा। फिर ये पिंजरे के ऊपर जब पक्का हो गया ना,
फिर ये मेरे मोबाइल के ऊपर आके बैठ गया, तो आवाज़ें वगैरह बंद हो गई। मुझे लग रहा था डर, मैंने कहा लो जी प्रोग्राम बढ़ जाना है अब। तो वो फिर मैंने अब्बू का मोबाइल ला के, पहले क्लिप में आपने देखा होगा, वो मैंने रखा हुआ था काफ़ी देर बाद फुल, जब तक अंधेरा नहीं ना हुआ। ये आराम से पहले बैठा रहूँ, उसको ये फील कराता रहूँ कि ये इसी तरह का माहौल है। फिर मैं यहाँ पे गया हूँ, फिर मैं पीछे जाके अचानक से मैंने इसको हाथ रख लिया, सर के ऊपर हाथ रख लिया ताकि ये भाग ना सके। मैंने उसको पकड़ लिया। फिर उम्मी साहिबा जो उनसे ना खरगोशी का हिस्सा खा के आते हुए बेशर्म यही ना आए थे। हाँ जी, तो अभी काफ़ी देर गुजर चुकी है, तकरीबन 9:30 हो गए हैं और फ़िशर साहब अभी दाना खा रहे थे। शायद मेरी आवाज़ से या मुर्गी की आवाज़, मुर्गी से डर के चले गए हैं। तो अभी इसको पानी चाहिए, जो कि अच्छी बात है। मैंने पानी उठा दिया हुआ है, तो पानी मैंने उठा दिया हुआ है। पानी इसलिए उठाया कि इसको प्यास लगेगी ना, ठीक है। तो फिर मैं उस पानी में दवाई ऐड करके तो वो इनको पिलाऊँगा, ठीक है। तकरीबन 10-11 मिनट हो गए हैं इसको पानी में रखा हुआ है। तो वो छलांगे लगा रहा था, ठीक है। तो मैंने इसको सजा ये दिया कि 2 मिनट और इसको मैं पानी में रखूँगा। चलो जी, जाओ जी, शाबाश है। हूँ दौड़ ला जो होती है ना मूली का कचूम्बर, वो डाला था इनको। तो चूज़ों ने रगड़ा लगा दिया, काफ़ी ज़्यादा ख़त्म ही कर दिया ऑलमोस्ट। ये भाई साहब ज़्यादातर इसी तरह रहते हैं। ओए चवल ना मारी, अटैक ना करी। तो इतना ये उड़ नहीं सकता, ये हमारे बजिस का कुछ नहीं कर पाएगा इंशाल्लाह। उम्मीद तो यही है। बाकी फिर भी अगर कुछ हो सका तो इसके ज़्यादा पर काट देंगे ताकि इसको थोड़ी सी देर लगे बजिस के पास जाने में। लो जी, इधर इसको मैंने अपने शही साहब को फीड खिला दी है, देसी फीड और फार्मी फीड जो होती है। इधर इनको भी कीड़ा हो रहा है कि हमें भी डालो, लेकिन इनको फीड नहीं डालनी, इनको देसी चीज़ों पे रखना है हमने, ठीक है। तो फीड स्पेशल मैंने उसके लिए बनाई है ताकि वो जो सा ना जान पकड़े अपनी। भी सारे उसके देखें, ये सारे उधर जाके खड़े हो गए कि हम जो सा ना खाएं। ये थी जी आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई है लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे। अल्लाह हाफिज़।